हेलो जी, नमस्कार। मैं अनुज, भारत बेंगलोर से। ये आज जो फॉर्च्यूनर है, ये टोयोटा का फॉर्च्यूनर हमारे पास आई है। कुछ कस्टमर को कहना है कि भाई इस गाड़ी में जो है थोड़ा रफ साउंड आया है, और पहले जो है इसके अंदर जो डैशबोर्ड में जो लाइट्स होता है, जहाँ से हम इग्निशन को ऑन करते हैं तो जो मीटर बॉक्स में जो लाइट दिखाता है, ऑन करते पूरा यहाँ पे लाइट आ रहा है। बाकी अब सेल्फ करता हूँ, ठीक है, देखिएगा। उसमें जो एक लाइट है, बैटरी का सिंबल आ रहा है। आखिर बैटरी का सिंबल क्यों आ रहा था? पहले तो नहीं आ रहा था, लेकिन वो अचानक से आ गई है। और जो इसका इंजन का जो साउंड है वो थोड़ा काफ़ी रफ हो चुका है। तो गाड़ी हमारे पास आई है, इसको हम चेक करेंगे। चेक करने के बाद फॉल्ट को मालूम चलेगा कि फॉल्ट आखिर गाड़ी में क्या आई है। तो गाड़ी के पास चलता हूँ और देखता हूँ भाई स्टार्ट करके कि क्या इसका इंजन में जो है वो पहले से थोड़ा रफ जो साउंड है वो किस चीज़ का साउंड है। छोटू, इसका बोनट ओपन करो। अब ये मैं आया हूँ गाड़ी के अंदर, और यहाँ पे पहले क्या करूँगा, इग्निशन को ऑन करूँगा। ऑन करते ही यहाँ पे देखिए आपको जो भी इसमें लाइट आता है वहाँ पे दिखा रहा है, चेक इंजन लाइट, बैटरी का लाइट, ऑयल लाइट। देखिए स्टार्ट करने के बावजूद भी यहाँ पे 3 लाइट जो है, तो लेकिन 3 लाइट में जो 2 लाइट है वो तो आएगा कंटिन्यू, और बाकी यहाँ पे जो एक बैटरी का सिंबल आ रहा है, तो बैटरी का सिंबल थोड़ा स्लेटर दे के देखता हूँ, शायद कभी कभी चला जाता है। अभी गाड़ी का जो बोनट है मैं उसको ओपन करता हूँ और थोड़ा रेस लगा के देखता हूँ, चला गया तो सही है, नहीं तो अभी फॉल्ट चेक करूँगा क्या है। थोड़ा रेस दीजिए। अभी एक बार और चल के देखता हूँ क्या बैटरी का सिंबल जो है वो गया है नहीं। तो बैटरी का जो सिंबल है वो नहीं गया है। और यहाँ पे आप लोग एक गौर कीजिएगा, यहाँ से झुनझुन झुनझुन करके साउंड आ रहा है। आप लोग ऑब्जर्व कीजिएगा, यहाँ पे देखिए, यही भाई रफ साउंड जो है वो शायद अल्टरनेटर में मुझे दिख रहा है। क्योंकि ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि जो है इसका मीटर बॉक्स में जो बैटरी का सिंबल आ रहा है, और बैटरी का सिंबल आने का रीज़न क्या होता है, अल्टरनेटर का वायरिंग ख़राब है, या अल्टरनेटर में कुछ वायरिंग का लोचा है, या उसके अंदर जो भी कटआउटर आता है उसका लोचा है। और साउंड भी भाई, अगर इसमें साउंड का कंप्लेन नहीं रहता कि जो साउंड बढ़ गया है, तो हम और किसी चीज़ पे मैं डाउट कर सकता था कि उसका प्रॉब्लम रहेगा। लेकिन इसमें साउंड आ रहा है और अल्टरनेटर का भी सिंबल दिखा रहा है, बैटरी चार्ज नहीं कर रहा है। तो सरासर यहाँ पे 100% जो इसका प्रॉब्लम है वो अल्टरनेटर से ही साउंड आ रहा है। तो गाड़ी ऑफ कीजिए। देखो, तो अभी हमारा जो कंफर्म हो गया है कि जो अल्टरनेटर का साउंड है और अल्टरनेटर का जो सिंबल आ रहा है बैटरी का, वही प्रॉब्लम है। अभी इस गाड़ी का जो है एयर फिल्टर को रिमूव किया हूँ, और यहाँ पे अल्टरनेटर का जो भी वायरिंग होता है उस वायरिंग को हम लोग क्लीन से यहाँ पे देखेंगे। जो भी इसके अंदर कपलर में गया है, देखिए 4 वायर है, वो प्रॉपर तरीके से अंदर फिट है। और बाकी जो एक मेन जो आता है रेड कलर का डायरेक्ट बैटरी से, वो भी सही से इसमें जुड़ा है। तो ये तो हमारा कंफर्म होता है कि भाई इसका जो अल्टरनेटर है उसके अंदर कुछ प्रॉब्लम आ चुकी है। एक तो बैरिंग में भी फॉल्ट है, और दूसरा जो है इसके अंदर जो कटआउटर होता है या क्वाइल बोलिए, या उसके अंदर जो भी होता है उसमें कुछ ना कुछ तो प्रॉब्लम है। तो आइए इसको रिमूव करते हैं। रिमूव करने देखते हैं कि रिमूव करने का इसका तरीका क्या होता है। एक यहाँ पे 14 साइज का बोल्ट है जो पहले आपको रिमूव कर लेना है। बाकी वहाँ पे वायर जो है उसके रिमूव करके डायनेमो का आराम से इस तरफ झुका लेना है। फिर एक 12 साइज का जो बोल्ट मिलेगा आपको नीचे ब्रैकेट साइड में, उसको खोल के फिर यहाँ पे जो है जाम रहेगा, तो थोड़ा हिला के डायनेमो को बाहर निकालना है। अब ये रहा गाड़ी का अल्टरनेटर जिसको मैं अभी खोला हूँ। इसमें अभी क्या हमें दिखने को मिल रहा है, इसमें क्लच रहता है। अभी हम समझिए इसको नचाए, तो एक बार नचा के इसको पकड़ लिए तो इसके अंदर का जो क्लच है वो काम करता है। लेकिन इसमें किधर भी अपराइट में घुमाए तो लेफ्ट में घुमाए तो इसके अंदर का जो क्लच है वो काम नहीं कर रहा। आप इसके अंदर ध्यान दीजिएगा, ये जो फ़ैन है ये देखिए नहीं घूम रहा है। मैं इतना इसको फास्ट घुमा रहा हूँ, लेकिन इसके अंदर का जो फ़ैन है वो नहीं घूम रहा है, देखिए। और साउंड भी है। तो इसको चलिए रिपेयर के लिए भेजते हैं। आखिर इसमें दिक्कत क्या आई है फिर आपको मैं बताऊँगा। तो अभी देखते देखते इसका जो अल्टरनेटर में जो भी प्रॉब्लम था वो प्रॉब्लम को अभी सॉल्व करवा लिए। और देखिए अभी क्या ये नया आपको पुली दिखता होगा, ठीक है। अब मैं इसको नचा के देखता हूँ, रोटेशन करके देखता हूँ क्या इसके अंदर का जो फ़ैन है वो घूम रहा है या नहीं। मैं जितना घुमा रहा हूँ सेम उतना फास्ट में इसके अंदर का जो फ़ैन है वो घूर्णन कर रहा है। पहले क्या हो रहा था, इसको ऐसा सिस्टम बनाता है। पहले क्या हो रहा था, इसको नचाने के बाद भी अंदर का नहीं घूम रहा था। और एक चीज़ और, मैं समझिए इसको ऐसे पकड़ता हूँ और ऐसे नचा के और इसको पकड़ के रखूँगा ना, फिर भी एक अंदर इसके जो अंदर का क्लच है वो काम करेगा। देखिएगा
गाड़ी जब हम ऑफ करते हैं ना, देखिए तो ऑफ करने से ये क्लच क्या काम करता है आपको पता है? ये क्लच क्यों देता है? जब हम गाड़ी को मतलब स्टार्ट करते हैं ना, तो उस समय ऑटोमेटिक ये स्टार्ट होता है, जैसा वो घूर्णन करना रहता है वैसा करता है। लेकिन जिस समय हम ऑफ करते हैं ना, तो उस समय जब गाड़ी बंद करने पर जब 10% जो है इंजन घूमते रहता है, उस समय रिवर्स एक ही बार मारता है इंजन, ठीक है। उस समय ये क्लच काम करता है। देखिए अभी जैसा कि मैंने इस समय नचा रहा हूँ, एक ही बार पकड़ लूँगा ना तो ये रिवर्स काम करेगा। इसीलिए इसके अंदर का जो क्लच का मैकेनिकल जैम है वो इसी तरह काम करता है। बाकी इसमें जो भी प्रॉब्लम था, जो बैटरी लाइट का सिंबल दिखा रहा था उसके अंदर का जो भी गया था, शायद कटआउटर या जो भी था, मैंने तो नहीं देखा, बट रिपेयर करवाया और प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। गाड़ी में फिटिंग करता हूँ और देखता हूँ स्टार्ट करके जो बैटरी सिंबल आ रहा था डैशबोर्ड में, आखिर वो डिलीट हुआ है या नहीं हुआ है। तो चलिए इसको फिटिंग करते हैं। अभी देखिए मैं इस डायनेमो को फिटिंग किया है। फिटिंग करने में सेम वही तरीका अपनाना है जो खोलने में अपनाना है। सेम उसी तरह इसमें ग्रीस डालिए और अच्छे से इसमें लगा के टाइट कर लीजिए। टाइट होने के बाद जो इसका अल्टरनेटर का बेल्ट है वो बहुत ही लंबा है, तो उसमें थोड़ा देख के डालना पड़ेगा। उल्टा पुल्टा डला जाता है कभी कभी, तो देख के डालना है, कुछ उल्टा पुल्टा नहीं करना है। फाइनली यहाँ पे जो बेल्ट है वो हम लोगों ने इसको इंस्टॉल किया। इसका बेल्ट का आप देख सकते हैं किस पे चढ़ा है। सबसे पहले समझेंगे क्रैंक शाफ्ट। क्रैंक शाफ्ट से डायरेक्ट आपको लेफ्ट साइड में आ जाएगा वाटर पंप पे। वाटर पंप से एक ऊपर का जो यहाँ पे बैरिंग दिख रहा है इस पे आना पड़ेगा। इसके ऊपर नीचे से लेके उसके बाद फिर यहाँ पे एसी कंप्रेसर है। कंप्रेसर से आपको नीचे एक दिख जाएगा हाइडलर बैरिंग। हाइडलर बैरिंग से नीचे चल जाएगा अल्टरनेटर पे। अल्टरनेटर पर से फिर नीचे से मतलब अल्टरनेटर के नीचे से जाके फिर आपको टेंशनर बैरिंग पे जाना है। फिर टेंशनर बैरिंग से आपको नीचे क्रैंक शाफ्ट पे डाल के बेल्ट जो है बिल्कुल टकाटक है। फिटिंग भी बिल्कुल प्रॉपर तरीके से हो गई है। अब बाकी क्या है स्टार्ट करके देखता हूँ। अभी मैं गाड़ी के अंदर आया हूँ और देखता हूँ। पहले इग्निशन को ऑन करता हूँ। ऑन करते पूरा यहाँ पे लाइट आ रहा है। बाकी अब सेल्फ करता हूँ, ठीक है, देखिएगा गाड़ी बिल्कुल रन है। कुछ भी यहाँ पे लाइट नहीं आ रहा, 3 लाइट के सिवाय। बैटरी का लाइट आ रहा था और एक पार्किंग अभी ऑन था, उसको ऑफ़ किया। गाड़ी के बाहर लेकर चलता हूँ, दिखाता हूँ इसका कुछ साउंड में कुछ फ़र्क आया है नहीं। तो ये रहा गाड़ी का साउंड जो अभी आपके सामने है। ये गाड़ी का अभी का साउंड है। तो ऑब्जर्व कीजिएगा, यहाँ पे देखिए। तो ओके जी, उम्मीद है कि हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। जिस तरह मैं इस गाड़ी में फॉल्ट को पकड़ा हूँ, क्या आपको कभी भी ऐसा कोई वीडियो में मिला है कि इस तरह का फॉल्ट जो मिलता है जब उसमें बैटरी लाइट भी आता है और यहाँ पे जो है वो नॉइज़ को भी सामना करना पड़ता है? अगर इसी तरह वीडियो आप देखना चाहते हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन बटन के प्रेस ज़रूर कर लें, ताकि इस तरह का रिलेटेड वीडियो सबसे पहले आपके पास जाए और आप इसका आनंद उठा सकें। थैंक यू।